गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम योर संस्कृत टीचर मिस्टर परीक्षित राणा। टुडे आई विल डिस्कस यूनिट नंबर 2 ऑफ संस्कृत, यद भविष्यो विनश्यति। द इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफ दिस टाइटल इज यद भविष्य गेट्स डिस्ट्रॉय। फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल रीड दिस पैराग्राफ। फ्रेंड्स, आई हैव सिलेक्टेड only one paragraph of this unit, the first paragraph of this unit. So there are two types of reading, sandhi mukt and sandhi yukt. Now I am going to read with sandhi mukt reading. Pura ekasmin jalasaye anagat vidhata pratyutpannamati yad bhavishya cha iti त्रयो मत्स्याः वसन्ति स्म। अथ कदाचित् तं जलाशयं दृष्ट्वा देवरैः उक्तम्, अहो बहु मत्स्यो अयं हदः, कदाचित् अपि न अस्माभिः अन्वेषितः। तद अद्य आहार वृत्ति ही सज्जाता, स्वह अत्र आगम्य मत्स्य कुर्मादयो व्यापादयितव्याः इति निश्चय। सो बिफोर ट्रांसलेशन ऑफ दिस पैराग्राफ आई वांट टू से समथिंग अबाउट द राइटर। सो द विष्णु शर्मा इज द राइटर ऑफ दिस यूनिट। ही हैज रिटन वन बुक name Panchatantra. So there are 5 tantras. The first is Mitra Bhedam, second is Mitra Samprapti, third Kakolukiyam, fourth Labdha Pranasam, and fifth Aparikshit Karakam. So this chapter has been taken from the first tantra, first chapter Mitra Bhedam. Friends, पंडित नारायण, तो नारायण पंडित हैज ऑल्सो रिटन वन बुक हितोपदेश, एंड ही हैज ऑल्सो कंपोज दिस स्टोरी इन हिज बुक। देर आर ऑल्सो 4 चैप्टर्स। द फर्स्ट इज मित्रलाभ, सेकंड इज सुहद भेद, थर्ड इज विग्रह, एंड फोर्थ इज संधि। सो दिस चैप्टर हैज बीन टेकन फ्रॉम द फोर्थ चैप्टर संधि। नाउ द ट्रांसलेशन ऑफ दिस पैराग्राफ। Look here, I will translate line to line, word to word. Pura means earlier, ekasmin one, jalasaye means in the pond, anagat vidhata pratyutpannamati yad bhavishya, these are the name of 3 fish. Trayo matsyaha, 3 fish, and vasantisma means lived. So there are 3 fish named Anagat Vidhata, Pratyutpannamati and Yad Bhavishya lived in one pond earlier. Second line, Atha means now, Kadachit once, Tam Jalasayam Drashtva having seen that pond, Divrahi fisherman Uktam said. So the translation is, now once having seen that pond, a fisherman said, Aho bahu matsyo ayam hadaha, oh, this pond is full of variety of fish. Kadachit api na asmabhi anvesitaha, anvesitaha means seen and asmabhi means we. So we have not seen it earlier, पहले हमने कभी ऐसा पॉन्ड नहीं देखा। तद अद्य आहार वृत्ति ही सज्जा था, so the means of meal is ready, आज के खाने का बंदोबस्त हो गया। स्वह means tomorrow, अत्र here आगम्य came मत्स्य कुर्मादयो fish and tortoise, vyapadayitavya means should be killed, iti nishchaya, it is a decision.
So the translation of the last line is, it is our decision that tomorrow coming here we will kill the fish and tortoise. So this is the translation of this paragraph. Friends, there are also some words of grammar. Look here, the first word, dark blue color word, jalasaye. Jalasaye means in the pond. I have written it in grammar. Look here, vyakranam. Jalasaye means in the pond. It is a word of saptami ekvachan. But how? Jab bhi aapko jalasaye is a masculine gender, but jalasaye balah to bale, ram to rame, aise word dikhai de sanskrit mein. To samajhna hai ki ye saptami ekvachan hai. और इंग्लिश में आप उसका ट्रांसलेशन करोगे तो इन वर्ड आएगा. तो जलाशय मीन्स इन द पॉन्ड, बाले मीन्स इन द बॉय, रामे मीन्स इन राम. तो जब भी आपको ऐसे वर्ड दिखे, जलाशय, रामे, बाले, इट मीन्स इट इज अ सप्तमी एक वचन. तब नेक्स्ट वर्ड धीवरई ही. धीवरई ही इज अ प्लूरल ऑफ धीवरह. तो धीवरह मीन्स फिशरमैन, बट धीवरई ही मीन्स फिशरमैन. यहां बहुत सारे फिशरमैन की बात की जा रही है. तो राम रामेण वर्ड हो तो इट इज अ तृतीय एक वचन, बट रामय ही ऐसा वर्ड आए तो इट इज अ तृतीय बहुवचन विभक्ति. उसी तरह दिवरई ही है तो वो तृतीय बहुवचन. बाल उसे बालेन वर्ड है तो वो तृतीय एक वचन, बट बाल ही मीन्स बॉयज, सो इट इज अ तृतीय बहुवचन. बट पैराग्राफ में रेड कलर वर्ड वसंती स्म, इट इज अ यूज ऑफ स्म. आप ग्रामर में देखो रेड कलर वर्ड वसंती स्म. लुक हियर, वसंती मीन्स इट इज अ प्रेजेंट टेंस थर्ड पर्सन प्लूरल परस्मै पद. वसंती मीन्स लीव. Because of present tense, it is a live. But we have added sma here so that it turn into past tense. Jab bhi vasanti ho to present tense, but vasanti sma, sma lagne se wo past tense ban jata hai. It means vasanti means live, but vasanti sma means lived. Now the third one, samas. There are also two words of samas in the paragraph. The first purple color word jalasay. If I disjoin this word jalasya asayah, to jab bhi aapko sanskrit mein disjoin karne se sya word mile, sya, aur english mein of word mile, iska translation karne se word ka, to samajhna hai ki ye shashti tatpurush hai. तो यहाँ पर जलश्य में श्य है और इसका ट्रांसलेशन मैंने किया तो प्लेस ऑफ वाटर. तो आशय मीन्स प्लेस एंड जलश्य मीन्स ऑफ वाटर. सो प्लेस ऑफ वाटर सो दैट इट इज अ षष्ठी तत्पुरुष समास. तो याद रखना कि श्य वर्ड आए डिसजॉइन करने से और इंग्लिश ट्रांसलेशन करने से ऑफ वर्ड आए, इट मीन्स इट इज अ षष्ठी तत्पुरुष कंपाउंड. इसके बाद है बहुमत्स्य. तो बहवः मत्स्याः यस्मिन् सः, जहाँ पर बहुत सारी मछलियाँ रहती है वह जगह, वो कौन सी जगह हो सकती है? पॉन्ड हो सकती है. तो ऐसा वर्ड जो किसी तीसरे व्यक्ति या वस्तु की बात करे तो वो बहुव्रीहि समास ही कहलाता है. मैं एक दूसरा एग्जाम्पल आपको देता हूँ, वृकोदर. इफ आई डिसजॉइन दिस वर्ड वृकः प्लस उदर, वृकः मीन्स वुल्फ एंड उदर मीन्स स्टमक. तो जिसका स्टमक वुल्फ जैसा है, ऐसा कोई व्यक्ति वुल्फ की बात करे तो वुल्फ को आप जितना भी खाना दो वो हजम हो जाता है, वो उसका पेट कभी भरता नहीं है, वो खाता ही रहता है. ऐसा हमारे प्राचीन काल में महाभारत में एक कैरेक्टर था पांच पांडव में से, और वो था भीम. तो भीम को भी जितना खाना दो हजम हो जाता था, उसको बार बार भूख लगती थी. तो ये जो वृकोदर वर्ड है वो किसी तीसरे व्यक्ति के लिए यानी भीम के लिए यूज हुआ है. यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है भीम, यहाँ पर तो वृकः प्लस उदर,
वुल्फ एंड स्टमक ही दिखाई दे रहा है, पर वो बात किसकी करता है? भीम की। सो दैट इट इज अ बहुव्रीही समास। इन द पैराग्राफ लास्ट वर्ड इज व्यापादयी तव्या। इट इज अ क्रुदंत, इट इज अ पोटेंशियल पार्टिसिपल। तो हाउ वी कैन रिकॉग्नाइज पार्टिसिपल? तो वर्ड के अंदर आपको तव्य, तव्या या तव्यम जैसा वर्ड दिखाई दे। लुक हियर, हियर लास्ट वर्ड में, लास्ट सेकंड वर्ड स्काई ब्लू कलर वर्ड, इसमें तव्या हा दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है वो फेमिनिन जेंडर का वर्ड है। अगर तव्य है इट मीन्स इट इज अ मैस्कुलिन जेंडर, तव्या मीन्स फेमिनिन जेंडर एंड तव्यम मीन्स न्यूट्रल जेंडर। पर हमें वो नहीं सोचना है, हमें सिर्फ देखना है कि तव्य, तव्या या तव्यम में से कोई भी एक वर्ड हो इट मीन्स इट इज अ विद्यर्थ क्रुदंत। कीप इन माइंड इट इज अ विद्यर्थ क्रुदंत। ओके, आई हैव रिटन हियर द लास्ट वर्ड तव्य मैस्कुलिन में लिखा जाता है, तव्या फेमिनिन एंड तव्यम न्यूटर। सो थैंक यू वेरी मच। नेक्स्ट पैराग्राफ वी विल डिस्कस लेटर। And if you like this video, don't forget to subscribe my channel so that you can get the notification of new video, and don't forget to press the bell icon also. Okay? See you again.